Assalamualaikum viewers. You knows me. I am a teacher, Montessori director and YouTuber. My name is महनाज अहमद. आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ. कुछ अच्छी बातें बताऊँगी आप लोगों को और केजी क्लास के लिए इंग्लिश में साउंड्स अल्फ़ाबेट्स लेटर्स जो होते हैं उनके साउंड्स बताऊँगी. ठीक है, चलें स्टार्ट करते हैं. पहले स्टार्ट करेंगे हम सूरतों से. आप लोग जब भी बाहर जाएं, घर से किसी भी काम से जाते हैं, स्कूल जाते हैं, जॉब के लिए और भी जगह जॉब जाते हैं या कोई बाज़ार जाना होता है, तो जाने से पहले आप लोग आयतल कुर्सी 3 मरतबा और सूरह फलक सूरह नास 11 दफ़ा अपने ऊपर और जब के साथ जा रहे हैं उनके ऊपर और अपने बैग्स के ऊपर और अपने मोबाइल्स के ऊपर दम करके जाया करें. और आपके जो पैसे होते हैं, जो लोग कुछ लोग होते हैं शहर वाले, तो लोग पैसे छीनते हैं, तो अपने पैसों के ऊपर ऐसे पढ़ के दम किया करें करके, और ऐसे दम कर लिया करें तो आपकी चीज़ें छीनेंगी नहीं और आपको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा. तो मुझे ये बात कहनी थी आप लोगों से. अपने बैग्स में, अपने डिवाइस में अपने ऊपर दम करके निकला करें. और जब आप किसी भी सवारी में बैठें, चाहे वो आपकी अपनी गाड़ी हो या टैक्सी हो या बसेस हो या मोटर बाइक हो या साइकिल हो, कोई भी सवारी हो आपकी, तो आप उसको भी दम कर दिया करें. गाड़ी में भी दम कर दें, बसेस में भी दम कर दें, अपनी साइकिल में भी दम कर दें, मोटर बाइक जो की है, स्कूटर, उसमें भी दम कर दें, स्कूटी, वेस्पा जो भी है आपकी सवारी, उसमें भी आयतल कुर्सी, सूरह फलक और सूरह नास ज़रूर दम किया करें. आयतल कुर्सी 3 दफ़ा पढ़ लें, सूरह फलक और सूरह नास 11 दफ़ा पढ़ के ज़रूर बाहर से निकला करें. क्योंकि आजकल बहुत होता है, वो आप खुद जानते हैं. तो आप लोग अल्लाह ताला को अपने साथ लेके चलिए. ठीक है. और जो लोग जादू टोना करते हैं वो इस्लाम से खारिज हो जाते हैं और उन्हीं के ऊपर पलट कर आता है जादू टोना. तो जो लोग करते हैं उन्हीं के ऊपर पलट कर आता है. तो जादू वगैरह से भी अवॉइड करें. और जादू का तोड़ भी यही है, आप लोग साफ़ सुथरे रहें. मंजिल जिसमें सूरह फातिहा है, सारी सूरतें हैं, सूरह काफून, सूरह फलक, सूरह नास सब है. और भी 2-3 सूरतें हैं, वो मैं पहले वाली वीडियो में भी दिखा चुकी हूँ, बता चुकी हूँ. तो आप लोग मंजिल भी पढ़ के पानी में दम करके क्या करें. और आयतल कुर्सी, सूरह कौसर, सूरह फलक, सूरह नास अपनी एज के मुताबिक पढ़ के पानी में दम करके पिएँ और अपने ऊपर दम कर दें. ठीक है. तो मुझे बात आपसे शेयर करनी थी क्योंकि आजकल लोग बहुत परेशान हैं. तो आप लोग अल्लाह ताला को याद रखिए, क्योंकि अल्लाह ताला से ज़्यादा मुहाफ़िज़ कोई नहीं हो सकता. तो अल्लाह ताला के कलाम पाक में बहुत बरकत है. आप अल्लाह ताला के कलाम को पढ़ के अपने ऊपर दम करके निकला करें पढ़े. और ये मैं केजी क्लास जो होती है उनके लिए लेकर आई हूँ मैं साउंड्स. पहले आपको पढ़ के बताती हूँ. एट, ANN, AGL, और है ARR, APL. तो शुरू करते हैं. ये है साउंड्स. अब मैं आपको पढ़ के बताती हूँ. बच्चे आप लोगों से सारे बच्चे. CAT, cat, at, cat. इसमें 80 at आया, ये cat, cat. अब आएंगे बैक की तरफ. bat, 80 at आया इसमें, at, bat. अब आते हैं हेड की तरफ. इसमें भी at आया, 80 at, h, at, hat. अब मैन में ANN,
ma an and man. Cat, bat, hat, man. अब आते हैं बस। इसमें बस की पिक्चर बनी है, लेकिन इसमें हम साउंड्स बता रहे हैं। इसमें वैन की है, तो जो स्कूल बस होती है उसको वैन भी कहते हैं, और जो मिनी बस टाइप होती है उसको भी वैन कहते हैं। वैन, ANN, WAN, वैन, VAN, वैन, वैन, ANN है, WAN, वैन, वैन, एन देखो ANN आया साउंड, वैन। अब आएंगे हम फैन की तरफ, ANN, FAN, फैन, AN है इसमें, फैन। अब आते हैं हम बैग, एग है ना, AG, एग, एग, बैग, BAG, बैग। अब आए हम टैग, AG, एग, एग, टैग, AG, एग, टैग। आर, AR, आर, आर, कार, जार, AR आया ना इसमें, जार, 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 AR, जार। कैप, ऐप आया, ऐप, AP, ऐप, ऐप, कैप, AP, ऐप, कैप, CAP, कैप। अब आए हम टैप की तरफ, AP, ऐप आया, T के साउंड है ट, और ये ऐप, टैप, AP, ऐप, टैप। शो कर दे रहे हैं साउंड्स, एट, एन, egg, are, app, sounds. At, and, egg, are, app, sounds. A cat, आ हमने से आ, जब कोई एक चीज़ होती है तो आ लगाते हैं। कोई ए बोलता है आ, एक बिल्ली, a cat, a bat, a hat, bat जो बल्ला होता है, एक बल्ला, a bat, एक टोपी, a hat जो लड़कियां लगाती हैं, hat काउबॉयज भी लगाते हैं, वो hat होता है, a hat, a man एक आदमी, a van एक वैन, a van, a fan एक पंखा, a fan, a bag एक बस्ता, a bag, a tag एक टैग जो अक्सर कपड़ों में लगा होता है, डिफरेंट चीज़ों में लगा होता है, चीज़ों में उसको टैग कहते हैं। जैसे ये होता है टैग, इसको कहते हैं टैग। a car एक गाड़ी, a car, एक जार, a jar, एक टोपी, a cap, एक नलका, a tap। ये हमने पढ़ा साउंड। नेक्स्ट पेज में आते हैं, ये भी साउंड्स है। AT, at, ANN, AG, egg, ARR, AP, app।
sounds, आवाज. Bed, foot, leg, hand, pen, set, big, pin, zip, lip, lid, cup, gun, run, bun. Ed, add, ed, add, ed, add, en, hand, en, pen, et, at, en, n, et, at, ig, ig, in, in, ip, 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 id, id, up, up, un, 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 bag, fat, leg, hand, pen, set, big, pin, zip, lip, lid, cup, gun, run, bun. Sounds, at, an, ad, or, at. Sounds. A bed, a fed, a leg, a hand, a pen, a set, a big, a pin, a zip, a lip, a lid, a cup, a gun, a run, a bun. अभी मैंने आपको पढ़ के बताया इसके साउंड्स. ये जो ई डी बैठ के ई डी एड, ये भी साउंड है. और लेग ई जी एग, ई डी एड, ई एन एन, ई टी एड, आई जी इग, आई एन इन, आई पी इप, आई डी इड, यू पी अप, यू एन अन, यू एन अन. Bat, b, at, bat, f, at, fat. Leg, l, egg, leg. H, en, hen. P, pen, pen. S, et, set. किताब होगा, बुक्स की जो सेट होती है. B, ig, ig, big. P, in, pin. Z, ip, ip, zip. L, ip, ip, lip. L, id, id, lid. C, up, up, cup. G, un, gun. R, un, run. B, un, bun. B, un, bun. बन. ये सारे साउंड से पढ़ा हमने. ये भी हमने फर्स्ट पेज में पढ़ा था ना. C, at, cat. B, at, bat. H, at, hat. M, man, man. V, an, van. F, an, fan. B, egg, bat. T, egg, tag.
C K A R R car. J ja A R R jar. C K A P app cap. T T A P app tap. C K A P app cap. T T A P app tap. ये हमने भी पढ़ा साउंड से, ये सारे साउंड से पढ़े। आज मैंने आप लोग को साउंड्स के बारे में बताया। एग, एन, एग, आर, एप, साउंड्स। सारे हमने साउंड से पढ़ा, ठीक है। पेज साउंड्स के बारे में मैंने पहले भी और वीडियो बनाई थी, तो उसको भी देखिएगा, पढ़िएगा। लेटर्स अल्फ़ाबेट्स होते हैं, A B B C K D D, ये सारे मैं पहले भी वीडियो बना चुकी हूँ साउंड्स के बारे में, तो आप लोग पढ़िएगा और उसको याद भी कीजिएगा, लिख भी लीजिएगा। और मैं वही बात करती हूँ आखिर में कि अपने दिल से हसद, तासुब, जुल्म निकाल दीजिए। ये अल्लाह ताला को पसंद नहीं है, तो इससे अपने आप को बचा के रखिए। हसद, जुल्म और तासुब किसी के लिए भी नहीं रखते तासुब, चाहे वो मुसलमान हो, मुस्लिम हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे क्रिश्चियन हो, या कोई भी मज़हब का हो, किसी के लिए अपने दिल और दिमाग में तासुब मत रखिए। अल्लाह ताला को तासुब पसंद नहीं है। हम सब अल्लाह ताला के बंदे हैं, तो किसी इंसान के लिए, किसी जानवर के लिए अपने दिल और दिमाग में तासुब मत रखिए। ये अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। जो दिल में तासुब रखेगा वो जन्नत में नहीं जा सकता। ये अल्लाह ताला का इरशाद है। तो कोशिश कीजिए हसद, जुल्म और तासुब से अपने को बचाइए। ये तीनों बुराइयों से आप लोग बचा लेंगे, तो जो दूसरी बुराइयाँ भी है वो भी खुद ब खुद ऑटोमेटिकली आपके अंदर से ख़त्म हो जाएगी। तो इसमें अब मैं इजाज़त चाहती हूँ। बस ये कहूँगी सारे इंसानों का, सारे जानवरों का बहुत सारा ख्याल रखें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब